अगर आपको लगता है आपकी खांसी खत्म ही नहीं हो रही, तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। सबसे पहले सुबह गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक डालकर गरारे करें। इससे गले की सूजन कम होती है और खांसी में आराम मिलता है। फिर दिन में 7-8 बार 2-3 अडूसी के पत्ते चबाएं। अडूसी अपने औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है और खांसी में राहत देता है। और आखिर में, रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिएं। इससे न सिर्फ गले की सूजन कम होती है, बल्कि आपको अच्छी नींद भी आती है। ऐसी ही और हेल्थ टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।